जंगल में एक शेर और एक भेड़िया रहते थे। भेड़िया बहुत लालची था और हर वक्त दूसरों का शिकार हड़प करना चाहता था। एक दिन उसने शेर को धोखे से कमजोर जगह पर ले जाने का मंसूबा बनाया। शेर ने भेड़िए की बातों में आकर उस पर भरोसा कर लिया। रास्ते में भेड़िए की चाल खुल गई और शेर को सच समझ आ गया। शेर ने कहा, ताकत से ज्यादा अक्ल और सच्चाई अहम होती है। शर्मिंदा होकर भेड़िया अपनी लालच पर पछताने लगा। आज दिन से जंगल में ये सबक मशहूर हो गया कि फरेब का इंजाम बुरा होता है।